बात है कि हमें जो चीज़ बग़ैर मेहनत के मिल जाए जिसके ऊपर हमें मेहनत न करनी पड़े तो दौ न करनी पड़े भागना ना न पड़े बिला मेहनत बिला मुशक्कत मिल जाए चीज़ उसकी हमें कदर नहीं होती और जो चीज़ हमें मेहनत के साथ लेनी पड़े मुशक्कत के साथ लेनी पड़े उसके लिए एक टाइम पीरियड गुजारना पड़े तो उसकी हमें बड़ी क़दर होती है डी की इसी तरह माँ बाप हमें बग़ैर मेहनत के बग़ैर मशक्क़्त के मिल जाते हैं इसलिए हम उनकी क़दर नहीं करते और दूसरी ये कि बीवी जो है बच्चे जो हैं ये हमें मेहनत और मशक्क़त से मिलते हैं मतलब अगर हम कमाने वाले होंगे हमारा अपना घर होगा हमारे पास पैसा होगा तभी जाकर हमारी शादी होनी है तो इन चीज़ों के लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है भागना पड़ता है मुशक्क़त करनी पड़ती है इस वजह से हम उसकी बड़ी कदर करते हैं और जो चीज़ हमें बिला मुशक्क़त बिला मेहनत मिली है उसकी हमें कदर कोई नहीं होती और जब कोई चीज़ हमसे जुदा हो जाती है हमसे छिन जाती है हमसे दूर चली जाती है फिर हमें उसकी कदर महसूस होती है अब वालदान ज़िंदा हों तो हमें उनकी कोई क़दर नहीं होती हमें कोई एहसास नहीं होता जब हमारे वालदे इस दुनिया से चले जाते हैं फिर हमें कदर महसूस होती है मालूम होती है फिर हम रोते हैं लेकिन इस पछतावे का इस रोने का क्या फ़ायदा कि उनकी हयात में जब वो ज़िंदा थे जब वो हमारे पास थे उस वक़्त तो हमने उनके साथ हुसन सलूक किया नहीं तो मरने के बाद ये सब कुछ करना मरने के बाद उनके लिए रोना ये सब कुछ बेकार है लेकिन फिर भी वालदान की ये शफ़कत है कि अगर वालदान ज़िंदा हैं तो उनके पास बैठना इबादत है अगर वालदान इस दुनिया से पर्दा कर गए तो उनकी कब्र पर जाकर उनके कब्र की ज़्यारत करना भी बायसे शफ़कत और रहमत है अब एक बात अभी हज का कोटा चल रहा है लोग हज के लिए अपनी टिकटें करवा रहे हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा ख़र्चा आता है हज के लिए अब यहाँ से बंदा ख़र्चा करके जाएगा हज करने के लिए वहाँ पर उसको इतना मेहनत मशक्क़्त करनी पड़ेगी हज के अरकान अदा करने पड़ेंगे लेकिन ये सब कुछ करने के बाद जो बंदा यहाँ से जाएगा फिर वापस आएगा किसी के पासपोर्ट के ऊपर किसी के पास ये तसदीक नहीं होगी कि तेरा हज कबूल हो गया हो जाए तो ठीक वगरना अल्लाह के हवाले लेकिन आका करीम अलेगी सलात वसलाम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा अपने वालदेन को मोहब्बत भरी निगाहों से देखता है रब तला उसको मकबूल हज और उमरे का सवाब बता फरमाता है फिर सहाबा के ने पूछा कि यार रसोल्ला एक मरतबा देखने से के बार बार देखने से तो आकाकरीमले की सलात वाम ने इशाद फरमाया कि जितनी बार मोहब्बत के साथ देखोगे रब तला उतनी बार मकबूल हज जो उम्र का सवाबत आ फरमाएगा तो माँ बाप अगर घर में बैठे हैं अगर वो हमसे नाराज़ हैं और हम मक् मदीने जा रहे हैं हम मसाजिदों में जा रहे हैं हम आस्थानों पर जा रहे हैं दरबारों पर जा रहे हैं ये सब कुछ बेकार है जब तक माँ बाप हमसे नाराज़ हैं और जिन्होंने माँ बाप को राज़ी किया जिन्होंने माँ बाप की खिदमत की तो रब तला ने उनके ऊपर इनाम भी बड़े फरमाए हैं पिछले जुमा था कि जिन्होंने माँ बाप की गुस्ताखियाँ की बेअदबियाँ की उनको रब तला ने कैसे कैसे अज़ाम में मुबतला रखा अब यह है कि जिन्होंने माँ बाप की खिदमत की जिन्होंने माँ बाप को राज़ी किया जिनके माँ बाप उनसे इस दुनिया से राजी गए उनके ऊपर रब तला ने क्या इनाम फरमाए इससे बढ़कर और क्या हो सकता है क्या क्रिमल ही सला सलाम ने फरमाया कि मेरे सहाबा ऐसा होता कि मैं नमाज पढ़ा रहा होता और पीछे से मेरी वालदा मुझे आवाज़ लगाती बेटा मोहम्मद बात सुनना तो मैं नमाज तोड़ कर अपनी वालदा की बात सुनने जाता इससे बढ़कर माँ और बाप का मकाम क्या हो सकता है और अगर माँ और बाप की कदर पूछनी है तो उनसे जाके पूछो जिनके पास ये नमत नहीं है जिनके पास माँ बाप नहीं है उनसे जाके पूछे कि उनके रात और दिन कैसे गुजरते गए